Hello, Divine Seekers. Welcome to Om Shiv Vani, your one touch spiritual channel and GPS in your soul journey towards enlightenment. इस मंत्रा की चैंटिंग करने से हर तरह का इन्फेक्शन दूर हो जाता है। फीवर, कफ, कोल्ड, एलर्जी, इम्यूनिटी को बढ़ाना है, इस मंत्रा की चैंटिंग कीजिए। इट इंक्रीजेज आवर तेजस। तेजस इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल 5 एलिमेंट्स इन टोटल बैलेंस। तो अगर हम हेल्दी रहना चाहते हैं तो हमारे 5 के 5 एलिमेंट्स बैलेंस होने चाहिए, राइट। और ये मंत्रा जो है वो यही काम करता है, ये 5 एलिमेंट्स को बैलेंस करता है। इसके अलावा इट ऑल्सो हेल्प्स इन मैनेजिंग सीरियस इलनेस, जैसे कि आजकल कोविड-19 है, उसके लिए भी आप इस मंत्रा की चैंटिंग कीजिए। HSV1 है, यानी हर्पेस सिम्प्लेक्स वायरस, इसको हील करना है, इस मंत्रा की चैंटिंग कीजिए। किसी तरह की रुकावटें आ रही हैं, ऑब्स्टैकल्स आ रही हैं, हर्डल्स आ रही हैं, इस मंत्रा की चैंटिंग कीजिए। बहुत एंग्शियस हो जाते हैं, बहुत जल्दी बहुत हाइपर हो जाते हैं, सपोज योर चाइल्ड हैज़ंट कम बैक येट, तो इस मंत्रा की चैंटिंग कीजिए। जितने भी अनवांटेड थॉट्स हैं, डिसअपॉइंटमेंट्स है, डिजेक्शंस है, ब्लेम, एंगर, शेम, रिसेंटमेंट, all will vanish by chanting this mantra. It also helps in weight reduction. गैंग्रीन अल्सर, इसको भी आप क्योर करना चाहते हैं, ये उसमें भी इफ़ेक्टिव है। तो देखिए कितने सारे बेनिफिट्स हैं एक मंत्रा की चैंटिंग से। जितनी बार हो पाए चैंटिंग करिए इस मंत्रा की। और ये मंत्रा क्या है? ओम होम वम जुम सह। आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, ओम होम वम जुम सह। तो चलिए अब मिलकर इस मंत्रा की चैंटिंग करते हैं। ओम होम वम जुम सह, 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 ओम होम वम जुम सह।
तो इस तरह से इसकी जितनी बार हो पाए चैंटिंग करिए। आप चाहें तो इस मंत्रा को एक पेपर पे रखिए और अपने पिल्लो के नीचे, मेट्रेस के नीचे रख कर भी सो सकते हैं, या फिर जब आप इसकी चैंटिंग कर रहे हों तो हाथ में एक गिलास पानी का पकड़ लीजिए और फिर इसकी चैंटिंग कीजिए और फिर ये आप जो है वाटर इसको पीते रहिए पूरा दिन। बहुत ही अमेजिंगली वर्क करता है। किसी भी तरह का इन्फेक्शन क्यों ना हो, आपको मालूम ही नहीं चलेगा इन्फेक्शन बिना दवाइयों के कैसे ठीक हो गया। आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फैमिली, फ्रेंड्स और ग्रुप्स में जल्दी से शेयर करें। गॉड लव्स अस, गॉड ब्लेस अस।